अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज जो हमारा टॉपिक है वो 70 सीसी बाइक वालों के लिए है। ये चेक करें, 70 सीसी बाइक का गियर ट्रांसमिशन खुला हुआ है। 2 अदद इसकी गियर शाफ्टें हैं और एक इसका गियर ड्रम है। गियर ड्रम जो है वो साइड पे है। 2 अदद इसकी गियर शाफ्ट है। ये इसकी मेन शाफ्ट है जिसके ऊपर क्लच गरारी, जो बड़ी गरारी फ्री लगती है, ये वो शाफ्ट है। और दूसरे नंबर पे ये है काउंटर शाफ्ट जिसके ऊपर छोटी चैन वाली स्प्रॉकेट लगती है। यहाँ पर इसको काउंटर शाफ्ट बोला जाता है। सबसे पहले तो हमने मेन शाफ्ट को उठाना है। ये चेक करें, मेन शाफ्ट है और ये इसके तीसरे गियर की गरारी है। पहला, दूसरा और चौथा ये सही है। और जो तीसरे की गरारी है, जिस वक्त हम तीसरा गियर लगाते हैं तो बाइक टक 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 की आवाज़ करती है। ये तीसरे गियर की गरारी है और पहला, दूसरा, चौथा सही लगते हैं और लगता तीसरा भी ठीक है, लेकिन जिस वक्त तीसरा गियर लगाते हैं तो बाइक टक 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 की आवाज़ करती है। ये चेक करें, इसके जो दनाते हैं ये टूट चुके हैं। ये तीसरे गियर की गरारी है। और साथ जो दूसरे शाफ्ट के अंदर दोस्तों गियर गरारी चलती है, ये चेक करें, इसके जो दनाते हैं ये भी डैमेज हो चुके हैं। ये दोनों बराबर ही चलती हैं, दोनों स्प्रॉकेट। इन दोनों को हमने रिप्लेस करना है दोस्तों। यहाँ पर चलती है इस तरह, ये दोनों जो है आपस में चलती हैं बराबर। ये दोनों ही डैमेज हो चुकी हैं। इसका जो गियर ट्रांसमिशन है दोस्तों वो हमने मुकम्मल नहीं रिप्लेस करना। सिर्फ 2 अदद इसकी जो गियर गरारी हैं दोस्तों तीसरे गियर की, वो ही हमने चेंज करनी है। मुकम्मल गियर गुच्छा चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है दोस्तों। अगर मुकम्मल गियर गुच्छा चेंज करें तो 2000 से तकरीबन 2500 रुपये का गियर गुच्छा है दोस्तों। तो इसलिए हमने बचत करनी है। इसका जो मेन फॉल्ट है दोस्तों वही हमने उसको रिप्लेस करना है। जिस भाई ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों चलते हैं अपने काम की तरफ। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर ये इसकी काउंटर शाफ्ट है। काउंटर शाफ्ट के ऊपर एक अदद वाशल है। इस वाशल को हमने साइड पे करना है। उसके बाद एक अदद इसकी स्प्रॉकेट है। स्प्रॉकेट के बाद एक अदद वाशल है और वाशल के बाद स्प्रॉकेट के नीचे एक अदद वाशल है। ये स्प्रॉकेट है दोस्तों जिसको हमने रिप्लेस करना है। ये स्प्रॉकेट है, इसको यहाँ पर हमने फिट करना है। इसके अंदर एक अदद वाशल होना ज़रूरी है। ये 3 कट वाली वाशल है सिल्वर कलर की दोस्तों। इसको हमने यहाँ पर फिट करना है। और उसके बाद दोस्तों स्प्रॉकेट है। स्प्रॉकेट के ऊपर एक अदद वाशल है बड़ी खुले सुराख वाली, इसको हमने यहाँ पर फिट करना है। और उसके बाद एक अदद और स्प्रॉकेट है। यहाँ पर फाइनल जो है वो एक अदद वाशल है। यहाँ पर दोस्तों जो काउंटर शाफ्ट है यानी कि वो मुकम्मल हो चुकी है। ये है मेन शाफ्ट। मेन शाफ्ट के नीचे एक अदद वाशल है और एक ये स्प्रॉकेट है, इसके नीचे एक अदद वाशल है। उसके बाद दोस्तों इस स्प्रॉकेट को हमने रिप्लेस करना है। रिप्लेस करने से पहले दोस्तों यहाँ पर एक अदद इसका लॉक है। इस लॉक को हमने निकाल लेना है लॉक प्लास की मदद से। लॉक प्लास की मदद से इसका जो लॉक है, इस लॉक को हमने निकाल लेना है। ये है लॉक, ये है स्प्रॉकेट यानी गरारी, जिस गरारी को हमने चेंज करना है क्योंकि इसके जो दनाते हैं वो टूट चुके हैं। यहाँ से ये चक्कर है बिल्कुल डैमेज हो चुकी है। एक साइड से इसके 3 कट हैं और साइड से इसके 4 कट हैं। जो 4 कट वाली साइड है दोस्तों वो हमने नीचे की तरफ रख के हमने फिट करना है। यहाँ पर दोस्तों ये चक्कर है यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों इसका एक अदद लॉक है। जो लॉक है, लॉक को हमने क्लोज लाजमी करना है क्योंकि जिस वक्त हम लॉक को निकालते हैं तो इसका जो गैप है यानी कि मुंह है वो खुला हो जाता है। इसलिए दोस्तों इसको क्लोज करके ही हमने फिट करना है। क्लोज करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमने लॉक को फिट करना है और लॉक प्लास की मदद से। अच्छा दोस्तों, ये जो कट है, इस कट के अंदर ही हमने लॉक को फिट करना है। जो कट है इसका साइज़ है, फेस के अंदर लॉक बैठ चुका है। और कोई भी लॉक है जिस वक्त बैठ जाता है तो वो मूव होना शुरू हो जाता है। ये चेक करें, बिल्कुल ही अपने फेस के अंदर ओके है। इसकी जो एक अदद वाशल है सिल्वर टैप, इस वाशल को हमने फिट करना है। वाशल के बाद दोस्तों फाइनल एक अदद स्प्रॉकेट है। स्प्रॉकेट के नीचे दोस्तों एक अदद वाशल है। पर जो दोनों शाफ्टें हैं दोस्तों दोनों ही मुकम्मल हो चुकी हैं। और ये इसके अंदर फॉल्ट था दोस्तों तीसरे गियर का।
ये भी ख़त्म हो चुकी है और साथ ये भी, क्योंकि ये दोनों बराबर ही चलते हैं दोस्तों। इसलिए दोस्तों कोई भी अगर स्प्रॉकेट टूट जाए तो कोशिश किया करें फ़ौरन ही इंजन जो है वो ओपन करवाएं। ओपन करवाने के बाद अगर कोई भी गेयर है, पहला है, दूसरा, तीसरा, चौथा, 2 स्प्रॉकेट चेंज करके इसकी जो आवाज़ है दोस्तों टक टक की, वो बिल्कुल क्लोज़ कर सकते हैं, बिल्कुल ख़त्म कर सकते हैं। जी दोस्तों, ये थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। जिस भाई ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। फ़ी इमानिल्लाह।